ये देखिए 600 नंबर। तो कस्टमर ने चाकू मारा था, देखो पूरा पानी आ गया है। ये देखो पूरा पानी निकल रहा है। पूरा ऑयल है, देखते हैं अभी इसमें नया ऑयल डाल के देखते हैं कितना पानी निकल रहा है। देखो ये फ्रिज में देखो होल हुआ है, ठीक है। ये देखो पूरा होल मार दिया, पूरा ये होल, ठीक है। अभी इसको हम लोग, ये कॉइल है, इसको इसने चाकू मार दिया है। ये नहीं तो कूलिंग कॉइल चेंज करना पड़ता था। अरे पूरे सिस्टम में ना पूरा पानी भर गया था, ठीक है, पानी भर गया था। तो इसको पूरा फ्लश किया मैंने, कंप्रेसर का 600 नंबर का। मैंने इसमें कुछ 100 ग्राम या 90 ग्राम ऑयल डाला, वो ऑयल चेंज करके, क्योंकि जब कस्टमर ने चाकू मार दिया था ना तो कंप्रेसर ने पूरा पानी खींच लिया था अंदर, ठीक है। अभी कंप्रेसर भी प्रॉपर चल रहा है, पूरा फ्लश किया था, पूरा पॉस्टिंग आया है, ठंडा हो गया पूरा। टेम्परेचर 27 है, माइनस डाला था मैंने सेक्शन पाइप से। और देखो रिटर्न भी फर्स्ट क्लास आ गया है। एम्पेयर भी देखिए इतना ही रखने का 0.56, ये 0.7 है, 0.7 नहीं रखने का, 0.7 आप रखो, ओवर चार्ज होके आइस आएगा। ये कूलिंग कॉइल है 0.7 करंट, ये इतना नहीं रखने का, क्यों इतना आप रखोगे ना तो इधर सेक्शन लाइन पे आइस आएगा, ओवर चार्ज गैस हो जाएगा, ठीक है। तो इतना मत रखिए, इतना रखिए 0.5। ये देखिए रिटर्न भी फर्स्ट क्लास आ गया है, स्टेनर भी गर्म है और कंडेंसर भी अच्छा है। एम्पियर देखिए इसका, सॉरी बैक प्रेशर देखिए 0 और 1 के आसपास है, ठीक है। इसको कंप्रेसर अभी ठीक है, कंप्रेसर भी अच्छा चल रहा है। फ्रीज नहीं बनने वाला था, फिर भी मैंने कोशिश किया बनाने की, डन हो गया है। देखिए 17 -18 और क्या चाहिए।